हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि नवरात्रे शुरू होने वाले हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ नवरात्रा स्पेशल साबूदाना नमकीन। और इस नमकीन को मैं बिना साबूदाना को फ्राई किए हुए और बहुत ही कम टाइम में बनाकर तैयार करूँगी। तो चलिए फिर इस हेल्दी टेस्टी साबूदाना नमकीन को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नमकीन को बनाने के लिए मैंने एक बाउल में ऐड किया है आधा कप साबूदाना, और अब मैं उसमें डालूंगी आधी चम्मच से भी कम घी। और घी और साबूदाना को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मैंने इसको ये एक माइक्रोवेव से बाउल का यूज किया है, क्योंकि मैं इस साबूदाना को माइक्रोवेव करूँगी। अब मैं बाउल को माइक्रोवेव में रख दूँगी, और माइक्रोवेव में रखने के बाद मैं इसको पहले 1 मिनट के लिए कुक करूँगी, और 1 मिनट बाद इसको मैं चम्मच की हेल्प से मिक्स कर लूँगी और फिर से 1 मिनट के लिए कुक करूँगी। और इस स्टेप को तब तक रिपीट करें जब तक कि साबूदाना अच्छे से कुक ना हो जाए। और साबूदाना को चेक करने के लिए एक दाना अगर हम दांतों से चबाकर देखेंगे तो वो अच्छे से कुरकुरा हो जाएगा। अब मेरा साबूदाना अच्छे से कुक हो चुका है, और मुझे इसे कुक करने में 4 मिनट लगे हैं। लेकिन आपको इससे कम या ज़्यादा समय लग सकता है, क्योंकि इसका कुकिंग टाइम माइक्रोवेव की पावर पर डिपेंड करता है। और आप देख सकते हो कि साबूदाने का एक एक दाना कितना अच्छे से खिला हुआ है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा कप पीनट्स। ये मैंने रोस्टेड पीनट्स ली है, जिनको मैंने ड्राई रोस्ट किया था, और ड्राई रोस्ट आलमंड्स और रेजिन्स। पीनट्स, आलमंड्स और रेजिन्स आप अपनी मनपसंद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। और इसी के साथ मैंने इसमें ऐड किया है आधा चम्मच घी, जिससे कि हम इसमें जो भी मसाले डालेंगे उनकी कोटिंग अच्छे से आ जाएगी। स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल काली मिर्च पाउडर। और अब मैं इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब हम साबूदाना को फ्राई करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा तेल भी लगता है, और साथ में समय भी बहुत लगता है। लेकिन अगर आप ऐसे साबूदाना को माइक्रोवेव करोगे तो वो आप बहुत ही जल्दी बनाकर तैयार भी कर लोगे, और साथ में ऑयल भी बहुत कम यूज होगा। तो अब हमारी हेल्दी नमकीन बनकर तैयार है। आप देख सकते हो कि ये कितनी अच्छी बनी है। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।